इसे इसे पता है इसे अटैक आएगा। अटैक में तो ये मरी जाएगी, बचेगी तो है ना। जो कह रही सब कह रहे हैं मैं मर जाऊंगी, पागल ना तो। चल सब कहने से मर जाएगी तू, सबके कहने से। सीने में इतना दर्द हो रहा है, क्या बोलूं। और फिर सबके कहने से मर जाएगी। ये ना सकती सीधी। अब सीने में दर्द है? पेट में, कमर में, पैरों में, हाथों में, तो सर में, सर हल्का हुआ। फिर इतना क्यों घबराने की जरूरत थी कि मर जाऊंगी, ये हो जाऊंगी, वो हो जाऊंगी। अरे हमारे पास आ जाती, मरने जीने से क्या मतलब है? जब मैं बचूंगी ना। अरे सीने में दर्द आया था तो मतलब क्या नाम है, डॉक्टर क्या बता रहे थे? डॉक्टर नहीं बता रहे थे, बाजू वाले बोल रहे थे। हैं? बोला नहीं है, क्या बोल रहे थे? सीने में दर्द हो रहा था, बोल रहे थे अभी ज्यादा दिन नहीं रहने का। ये डरा दिया हुआ, कैंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा, है ना? ये तो डराया हुआ है ना। सीने में दर्द आया, कैंसर के हो जाएंगे लक्षण, हो जाएंगे। इसी चक्कर में पूरे घर को डरा दिया होगा, है ना। पूरे घर डरा होगा। डरने की जरूरत नहीं, ठीक है, कोई जरूरत नहीं, ठीक है। परेशान हो तो ठीक हो जाएगा, ठीक है। हाँ अभी आ जाता हूँ, ठीक है, डरने की जरूरत नहीं।